हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T2 Pro एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपको स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होता है ना कि हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन का स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की समस्याएँ जो है वो दूर हो जाती है। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपके फ़ोन का ये जो अगर ब्लूटूथ अगर चालू है और किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड है, तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, तो आपको अपने फ़ोन का ब्लूटूथ बंद कर देना है। और ये भी आपको कंफर्मेशन करना है कि आपका फ़ोन जो है अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है, तो इसे भी आपको साइलेंट मोड से फ़ोन को हटा देना है। और अगर आपका फ़ोन का एयरप्लेन मोड भी अगर आपका चालू है, तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ये जो मैंने आपको 2-3 सेटिंग बताई है, अगर इनमें से कोई भी सेटिंग चालू रहती है ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। ठीक है, इन सेटिंग्स को आपको बंद रखना है। आपको इन्हें तभी यूज़ करना है जब आपको इनकी ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अदरवाइज़ इन्हें बंद रखना है। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि देखिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद फ़ोन का आपको सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो इसमें आपको जो है नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का। सिस्टम अपडेट पे टैप करना है, तो आपको सिस्टम अपडेट के इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों एक काम और करना है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको जो है हल्के हाथों से साफ करना है। देखिए होता क्या है ना कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है, चिपक जाती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से किसी सॉफ्ट ब्रश से आपको साफ कर लेना है। ठीक है, तो इससे आपकी प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों देखिए सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना ये है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देना है। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको फ़ोन को है ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ बिल्कुल नहीं करना। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड इस सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले आपको 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।